क्या आप भी अपने गाड़ी के डोर रैटलिंग नॉइज से परेशान हैं? चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं। आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि आप केवल 5 मिनट में आपके डोर रैटलिंग को कम्प्लीटली गायब कर सकते हैं। आपको किसी गराज में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, किसी मैकेनिक के पास पैसे खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप घर पे ही अपने आप से अपने डोर रैटलिंग नॉइज को कम्प्लीटली गायब कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गाड़ी का एक ट्रायल लेंगे और ट्रायल लेके देखेंगे कि फिलहाल इस गाड़ी में कितना रैटलिंग नॉइज़ है, क्योंकि जब से हमने गाड़ी ली है तब से लेके आज तक इसके डोर बीडिंग हमने चेंज किए नहीं है। वो काफ़ी हार्ड हो चुका है और पिछले 20 दिन से गाड़ी धूप में भी खड़ी है तो उसमें और भी ज़्यादा हार्डनेस आया है। और हमने नोटिस किया कि पिछले एक हफ्ते से इसका डोर रैटलिंग नॉइज़ बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुका है। तो सबसे पहले ट्रायल लेके चेक करेंगे कि अभी इसका नॉइज़ कितना आ रहा है और जो सॉल्यूशन हम आपको बताने वाले हैं उसको इम्प्लीमेंट करने के बाद ये नॉइज़ कितना रिड्यूस होता है। तो सबसे पहले लेते हैं ट्रायल। लेकिन ट्रायल लेने से पहले अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो के एंड में प्लीज़ इसको एक लाइक दीजिएगा, ताकि हम आपके लिए और ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो लाते रहेंगे। तो चलिए लेते हैं ट्रायल। ट्रायल लेते समय हमने माइक्रोफोन को डोर बीडिंग के एकदम नज़दीक लगाया था ताकि हम रैटलिंग के एग्जैक्ट लोकेशन को ट्रैक कर पाए। यहाँ पे हमने नोटिस किया कि मेटल और रबर का बहुत ही हेवी नॉइज़ यहाँ पे हमको आ रहा था, जो कि एग्जैक्ट रीज़न था इस रैटलिंग नॉइज़ का। तो सबसे पहले हमें देखना होगा कि आवाज़ आती कहाँ से है और इसके रीजन क्या क्या है। तो सबसे पहला रीज़न ये डोर बीडिंग्स। इसमें सबसे पहला रीज़न है ये बीडिंग्स। अगर आपकी गाड़ी आप धूप में रखते हो तो ये हार्ड हो जाता है। ये हार्ड होने के बाद ये मेटल पार्ट से टकराने की वजह से आपकी गाड़ी में रैटलिंग नॉइज़ आती है। ये बीडिंग यहाँ पर भी है और इस तरफ भी है। तो सबसे पहला रीज़न था इसकी हार्डनेस धूप की वजह से। उसके बाद जैसे आपकी गाड़ी पुरानी होती है ये बीडिंग्स भी पुराने होने लगते हैं। गाड़ी पुरानी होने की वजह से, बीडिंग पुरानी होने की वजह से अगेन इसमें हार्डनेस आता है और हार्डनेस की वजह से मेटल पार्ट से टकराने की वजह से आपकी गाड़ी में डोर नॉइज़ फिर से आना स्टार्ट हो जाता है। तीसरा एक सबसे कॉमन रीज़न है, इसके अंदर कचरा और डस्ट बहुत सारा जमा हो जाता है यहाँ पे अंदर, जिसकी सफाई ना होने की वजह से बहुत सारा कचरा, धूल, डस्ट यहाँ पे जमने की वजह से भी आपकी गाड़ी में डोर नॉइज़ का प्रॉब्लम आ सकता है। इसी के साथ और एक अगर आप यहाँ पे देखोगे तो और एक इसका रीज़न है इसमें आने वाला गैप। आपकी गाड़ी जैसे पुरानी होती है तो यहाँ पे गैप बढ़ने लगता है। गैप बढ़ने की वजह से अगेन मेटल पार्ट से कांटेक्ट में आके यहाँ पे आपका गाड़ी में डोर नॉइज़ आना स्टार्ट हो जाता है। तो ये रीज़न्स थे गाड़ी की बीडिंग की वजह से। इसी के साथ अगर आप ये हिंजेस को देखोगे, ये भी ओवर द टाइम इसमें ढीलापन आता है। ढीलापन आने के बाद जैसे आप डोर लगाते हो तो एक दूसरे से कांटेक्ट में आने के बाद इस तरह एक दूसरे के ऊपर पटकने की वजह से भी आपकी गाड़ी में डोर नॉइज़ आ सकता है। तो इसका हम सोल्यूशन देखेंगे क्या क्या कर सकते हैं। ये थे बेसिकली प्रॉब्लम जिसकी वजह से आपकी गाड़ी में डोर का रैटलिंग नॉइज़ आता है। तो सबसे पहले हम करेंगे इसकी सफाई करने के लिए मैंने एक पुराना सा पेन लिया है, या फिर आप कोई अनयूज्ड ब्रश भी ले सकते हो। एक मैंने ये माइक्रोफाइबर क्लॉथ लिया है। ये पेन को मैंने इस तरह से लगा के सबसे पहले इसका हम पूरा डस्ट निकालेंगे, इसको क्लीन करेंगे। ठीक है, इस तरह से ये अंदर तक जाएगा। मेक श्योर कीजिए कि ये पूरा अंदर तक इसकी सफाई हो जाए और आपको चारों डोर में आपको करना है और इसका कोई भी कोना छूटना नहीं चाहिए। अभी हमने चारों बीडिंग अच्छे से साफ़ कर लिया है, इसके अंदर के सारे डस्ट हमने निकाल लिए हैं। अब इसका जो अगला स्टेप है, इसका हार्डनेस हमें कम करना है। तो हम इसके लिए यूज़ करेंगे ये टायर ड्रेसर।
आप किसी भी कंपनी का टायर ड्रेसर यूज़ कर सकते हैं और इसको आपको लगाना है एक स्पॉन्ज पे इस तरह से। और नॉर्मली आप जैसे पॉलिश करते हैं स्पॉन्ज को लेके उसी तरह से आपको डोर बीडिंग की आपको अच्छे से पॉलिश करनी है। इस तरह आपको चारों डोर बीडिंग की आपको पॉलिश करनी है। आपको ज़्यादा ज़ोर से रगड़ना नहीं है। जैसे हम नॉर्मली पॉलिश करते हैं उसी तरह से इस डोर बीडिंग की अच्छे से हर एक कोने में आपको पॉलिश करनी है। और ध्यान रखना कि इसमें से कोई भी कोना कोई भी रबर का पार्ट इससे छूट ना जाए। अब देखिए ये बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज हो चुका है। यहाँ की जो रबर की पट्टी है हम उसको भी मॉइस्चराइज करेंगे। और स्पेशली जो नीचे का रबर का टुकड़ा है यहाँ से बहुत ज़्यादा नॉइज़ आता है क्योंकि ये डायरेक्टली टकराता है आपके डोर के नीचे के पार्ट को। तो इसको आप केयरफुली साफ़ कीजिएगा बहुत अच्छे से। इसमें डस्ट भी बहुत ज़्यादा होती है। इसको साफ़ करके आप अच्छे से इसको पॉलिश कर दीजिएगा। यही से आपका 90% जो डोर नॉइज़ है यही से आपका रिड्यूस हो जाएगा। तो हमने चारों बीडिंग को मॉइस्चराइज कर लिया है दोनों तरफ से, डोर के दोनों पार्ट से। डोर बेडिंग के बाद हम चेक करेंगे डोर हिंजेस जहाँ से आवाज़ आती है। तो हमने यूज़ किया ये बेसिक सा मिलने वाला इंसुलेशन टेप, या आप किसी भी हार्डवेयर की दुकान से 10-15 रुपए में ले सकते हो। तो इसको हम लगाएंगे ये हिंजेस से। इसको आपको कंप्लीटली कवर करना है। जैसे कि आप एक कोटिंग सा इसको कर रहे हो तो आपको कंप्लीटली इसको कवर करना है। ये हमने इसको चारों तरफ से कंप्लीटली इसको कोट कर दिया है अच्छे से। इसका कोई भी कोना भी छूटा नहीं है। चारों तरफ से हमने इसमें अभी इंसुलेशन टेप लगा दिया है। इसमें और एक चीज़ है, आप इंसुलेशन टेप लगाने से पहले चेक कीजिए कि इसमें कोई ढीलापन तो नहीं है। अगर ढीलापन है तो सिंपली आप इसको ओपन कर सकते हो। दोनों जगह से आप घर में ओपन कर सकते हो। ओपन करके इसको जस्ट उल्टा करके लगाना है। पहले आप चेक कीजिए कि ये हर एक गाड़ी में लगा नहीं सकते हो। कुछ गाड़ी में पॉसिबल है, कुछ गाड़ी में उल्टा लगा नहीं सकते हो क्योंकि इसके हिंजेस उस तरह से डिज़ाइन किए जाते हैं। अब इस गाड़ी में हम लगा नहीं सकते हैं, लेकिन मोस्टली मारुति हुंडई की गाड़ी में इसको आप दोनों तरह से भी लगा सकते हो। तो वहाँ पे आप उस चीज़ को ट्राई कर सकते हो। ये गाड़ी में पॉसिबल है नहीं, इसलिए मैं आपको दिखा नहीं रहा हूँ। सिर्फ हमने यहाँ पे इंसुलेशन टेप से कोटिंग कर लिया है। अभी हमने चारों डोर बीडिंग में से डस्ट को अच्छे से निकाल लिया है। उसके बाद उसको अच्छे से पॉलिश करके मॉइस्चराइज भी किया है। साथ में ही ये जो इसके डोर हिंजेस थे इसको भी हमने कोट कर लिया है। अभी बचा इसका गैप। इसके गैप को फिल करने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे ये एक्वागार्ड की पाइप। नॉर्मल आरओ की पाइप जो किसी भी हार्डवेयर के शॉप में आपको मिल जाएगी, या फिर आपके घर में भी ये पड़ी मिलेगी जो इस्तेमाल में नहीं है। इसको हमें सिंपली यूज़ करके इसके गैप को फिल करना है कुछ इस तरह से। ये जो दोनों तरफ की रबर है उसके बीच में हमें इस पाइप को एडजस्ट करनी है, सेट करनी है अच्छी तरह से, ताकि ये गैप बिल्कुल कवर हो जाए। ये जो आरओ की वायर होती है इसका साइज़ परफेक्ट होता है इस तरह के डोर बीडिंग को कवर करने के लिए। ऑलमोस्ट सारी गाड़ियों में ये फिट हो जाता है कुछ इस तरह से। तो अभी हमने पैनल को कम्प्लीटली कवर कर लिया है और इसके वजह से डोर बंद या फिर खोलने में कोई भी दिक्कत होती नहीं है। ये देखिए किस तरह पूरा हमने इसको कवर कर लिया है। ये कम्प्लीटली कवर हो चुका है। अभी हम डोर बंद करके भी आपको दिखाएंगे। इसमें कोई भी नॉइज़ आती नहीं है, ना ही कोई डिस्टर्बेंस आता है इसके वजह से। ये हमने डोर को किया बंद, बहुत अच्छे से बंद हुआ। और अभी इसको किया हमने स्टार्ट। इससे कोई भी दिक्कत आती नहीं है। तो अभी हमने देखा कि घर में आसानी से मिलने वाली चीज़ों के साथ और कुछ हार्डवेयर शॉप से 10-15 रुपए में चीज़ें ला के हमने ट्राई किया कि ये डोर रैटल नॉइज़ को कैसे कम किया जाए। तो हमने सारे हिंजेस कवर कर लिए, सारे डोर बिडिंग्स कवर कर लिए, इसका गैप भी कम कर लिया और इसको अच्छे से मॉइस्चराइज भी कर लिया है। अभी हम लेंगे एक ट्रायल, और ट्रायल लेके देखेंगे कि ये सब चेंजेस इंप्लीमेंट करने के बाद क्या सच में ये रैटलिंग नॉइज़ कम होती है। अगर होती है तो कितना। चलो लेते हैं ट्रायल।
अभी हम फिर से उसी रोड पे जा रहे हैं जहाँ पे ये सब चेंजेस करने से पहले वीडियो रिकॉर्ड किया गया था और बहुत ज़्यादा रैटलिंग की आवाज़ आ रही थी। अभी उसी रोड पे फिर से रैटलिंग की आवाज़ टेस्ट करेंगे। अगर आप सुन सकते हो तो सिर्फ टायर्स की आवाज़ आ रही है। डोर रैटलिंग बिल्कुल मतलब ना के बराबर है, मतलब है ही नहीं। थोड़े बड़े गड्ढों में भी देखते हैं, ये थोड़े बड़े पत्थर है। इस पत्थर के ऊपर से जाने पर भी रोड की रैटलिंग की नॉइज़ बिल्कुल नहीं आ रही है। आप दोनों वीडियो में कंपेयर करके देख सकते हैं। पहले वीडियो में इतनी ज़्यादा खिड़कियों की नॉइज़ आ रही थी, ग्लासेस की नॉइज़ आ रही थी, और यहाँ पे सिर्फ अभी टायर की आवाज़ आ रही है, जो कि नेचुरली आती है किसी भी गाड़ी में। बट जो रैटलिंग की प्रॉब्लम थी वो कम्प्लीटली अभी इससे रिजॉल्व हो चुकी है। ये वीडियो से आपको ज़रा भी हेल्प अगर मिली होगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगला वीडियो आप कौन से टॉपिक पे देखना चाहते हैं प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा। तब तक के लिए गुड बाय।